नमस्कार ओडिशा मो रिपोर्टर सत्य आपण मानक स्वागत जनाऊँगी आज पांचटी मुख्य समाचार उपरे तेबे देश विदेश खबर जानिबा पूर्व जदि चैनल रे नुआ आसीथिबे तेबे बे चैनल टी को सब्सक्राइब करी पाखरे थिबा बेल आइकन को भी क्लिक कर नियंतु। तेबे चलंतु आज पांचटी मुख्य समाचार उपरे नजर पकेइबा। प्रथम खबर पुणी एक विमान दुर्घटना रास्ता रे जाउथुबा गाड़ी मझिरे पडिला विमान। तेबे एबेर सूचना अनुसार भारत रे एक विमान दुर्घटनाग्रस्त होईछि। एहार वीडियो सोशल मीडिया रे वायरल हेउछि। एही वीडियो रे देखिबाकू मिलुछि जे एक हाईवे रे अनेक जानवाहन चालुअछि। सेथि सहित अनेक बड़ जान मध्य सेही रास्ता दे जाउछि। एही समय रे एक छोट विमान आसी रास्ता रे पडुछि। विमानटी रास्ता रे पडिबा मात्रे एहा एक पिंडुळा रे परिणत होई जाइछि एवं कुआ जाइछि जे विमान रे दुई जण थिले एवं भयंकर मृत्यु मध्य घटिछि। तबे सूचना अनुसार एही विमान दुर्घटना रे रास्ता रे जाउथुबा गाड़ी गुडीक मध्य धक्का खाइछन्ति। तबे रिपोर्ट अनुसार अन्य दुई जण आहत होइथिबा बेले सेमानकु निकटस्थ हॉस्पिटल को निया जाइछि एवं सेमाने बे विपद मुक्त अछन्ति। किंतु तथापि विमान रे केते जण थिले ताहा कर्तृपक्ष एपर्यंत निश्चित करि नाही। घटनार तदंत आरंभ होइथिबा बेले दुर्घटनार कारण मध्य खोजा जाउछि। नंबर 2 बढ़िबो वर्षार परिमाण 4 जिल्ला को ऑरेंज वार्निंग जारी सहित 15 जिल्ला को येलो वार्निंग जारी करा जाइछि। तबे एबेर सूचना अनुसार बंगोपसागर रे सृष्टि घूर्णिबलय आज लघुचापर रूप नेबो। एहार प्रभाव रे राज्य रे प्रबल वर्षा संभावना मध्य अछि। शुक्रवार ठारो राज्य रे वर्षा आरंभ होइथिबा बेले 28 तारिख जाय विभिन्न स्थान रे प्रबल रु अति प्रबल वर्षा हेबो बोली पाणीपाग विभाग केन्द्र पूर्वानुमान करिछि। आज सकाळ 8:30 जाय राज्यर समस्त जिल्ला को येलो वार्निंग जारी करा जाइछि। ठीक सही परि सकाळ 8:30 टारु आसंता काली पर्यंत 4 जिल्ला को ऑरेंज अलर्ट और 15 जिल्ला को येलो वार्निंग जारी करा जाइछि। लघुचाप प्रभाव रे आसंता काली ठारु वर्षार परिमाण बढ़िबो। 25 तारिख पई केउंझर और मयूरभंज जिल्ला को रेड अलर्ट और साथी सहित सुंदरगढ़, अनुगुल, ढेंकानाल, जाजपुर, भद्रक, बालेश्वर, केन्द्रापड़ा और जगतसिंहपुर जिल्ला को ऑरेंज अलर्ट जारी करिछि पाणीपाग विभाग केन्द्र। तबे साथी सहित लघुचाप प्रभाव रे समुद्र अशांत रहिबा आशंका थिबारु मत्स्यजीवी मानको समुद्र भितर को जिबा माना रहिछि। नंबर 3 शारीरिक संपर्क रे खुशी न मिलिबारु स्वामी को हत्या। यौन संतुष्टि होई पारु नथिला स्त्री स्वामी को छोरी बसी कला विभत्स हत्या। तेबे एबेर सूचना अनुसार यौन संतुष्ट करि न परिबारु स्वामी को विभत्स हत्या कला स्त्री। कथाटे सुनिबा पई आश्चर्य लागिले मध्य संपूर्ण सत्य घटना अटे। खोद राज्य राजधानी रु सामना को आसीछि एही घटना। पुलिस हत्याकारी स्त्री को गिरफ्त मध्य करिछि। तेबे पुलिस अनुसार 20 जुलाई संध्या प्राय 4:15 समय रे निहाल बिहार पुलिस स्टेशन लु एक स्थानीय हॉस्पिटल लु एक फोन आसीथिला जेउथिरे जने महिला तांका स्वामी मोहम्मद साइन को अनेक छोरी क्षत सहित आनिछन्ति बोली रिपोर्ट करा जाइथिला। पहुंचिबा परे पुरुषों को मृत्यु घोषणा करा जाइथिला। पुलिस हॉस्पिटल ले पहुंचिबा परे महिला जनक दाबी करिथिले जे तांका स्वामी निजको छोरी रे भोसी हत्या करिसन्ति। तथापि पोस्टमार्टम रिपोर्ट रु जणा पडिछि जे आघात गुडीक निज होई न पारे कारण छोरी क्षत गुडीक सामनार आक्रमण सहित समान होइथिला। महिला जनक निजर अपराध स्वीकार करिथिबा बेले से पुलिस को कहिसन्ति जे तांको स्वामी शारीरिक संपर्क को नै असंतुष्ट थिले एवं तांको हत्या करिबाको निष्पत्ति नेइथिले। से साहिद को छाती रे 3 थर छोरी मारिथिले एवं तापरे तांको निजे हॉस्पिटल को नै पुलिस को भ्रमित करिबा पई एक आत्महत्या कहानी प्रस्तुत करिथिले। नंबर 4 बीजेडी देला बड़ संकेत अनास्था प्रस्ताव नै बीजेडी कांग्रेस मध्य रे तर्जमा। तबे एबेर सूचना अनुसार बालेश्वर एफएम कॉलेज छात्री आत्महत्या घटना को नै राज्य राजनीति उत्तेजनापूर्ण होई पड़िछि। प्रदेश कांग्रेस कमिटी सभापति भक्तचरण दास को अनास्था प्रस्ताव घोषणा को जवाब देई बिजु जनता दल उपसभापति देवी प्रसाद मिश्र कहिसन्ति जे विधानसभा रे अनास्था प्रस्ताव नै कोनोसी निष्पत्ति एपर्यंत होई नाही। तबे सूचना अनुसार से स्पष्ट करिसन्ति जे विधानसभा रे अधिवेशन नोटिफिकेशन हेबा परे विधायक दलर बैठक एक संपर्क चूड़ांत निष्पत्ति निया जिवो। तबे मिश्र आउरी कहिसन्ति जे बीजेडी सर्वदा महिला मानक पई लढी आसीछि एवं नारी निर्यातन को सब बेले निंदा करिछि। बालेश्वर घटना अत्यंत दुखद एवं आमे एहार न्यायिक तदंत दाबी करूछु। तबे कांग्रेस अनास्था प्रस्ताव दाबी रे पीसीसी सभापति भक्तचरण दास एक प्रेस मीट रे राज्य सरकार को तीव्र समालोचना करिसन्ति। बालेश्वर एफएम कॉलेज छात्री आत्महत्या घटना अत्यंत लज्जाजनक अटे किंतु दुखर विषय जे राज्य सरकार ए नै लज्जित नहुंती। ए अभियोग करिसन्ति सरकार ए पर्यंत नीरव दृष्ट भूमिका रहिसन्ति एवं महिला कमिशन गठन करिबा विफल होइसन्ति। दास एही घटना रे न्याय पई हाई कोर्ट रे कार्यरत विचारपति द्वारा न्यायिक तदंत दाबी करिसन्ति। दास आहुरी मध्य कहिसन्ति जदि बीजेडी नारी न्याय पई आंतरिकता सह लढुछि तबे सेमाने विधानसभा रे सरकारक विरोध अनास्था प्रस्ताव आणंतु आमे ताहाकु समर्थन देबो नचेत आमे निजे अनास्था प्रस्ताव आनिबो एवं बीजेडी ताहाकु समर्थन देउ। नंबर 5 चाषी को ओडुआ रे केवाईसी चाषी पंजीकरण पई लैंप रे फेड। तबे सूचना अनुसार सारा राज्य रे चलिछि चाषी पंजीकरण समवाय समिति रे लागिछि चाषी को भेड। पंजीकरण पई एतर चाषी को आखि स्कैन करा जाउथबारु अधिक समय लागुछि फल रे चाषी कम छाडी घंटा घंटा अपेक्षा करूछन्ति। इंटरनेट सर्वर डाउन हेले कथा सरिला बंद होई जाइछि पंजीकरण जहाकु नै असंतोष प्रकाश करिसन्ति चाषी माने। तबे सेति सहित गुणपुर भଳି बरगड़ और नियाली समेत राज्य रे अनेक अंचल रो चाषी माने मध्य समान समस्या रो सम्मुखीन होउछन्ति।
ଇ କେୱାଇସି ବ୍ୟବସ୍ଥାକୁ ସ୍ୱାଗତ କରିଥିଲେ ବି ଚାଷ ସମୟରେ କେମିତି କରିବେ ସେ ନେଇ ଚିନ୍ତାରେ ପଡ଼ିଛନ୍ତି। କାମ ବନ୍ଦ କରି ଇ କେୱାଇସି ପାଇଁ ଲାଗିଲେ ଚାଷ ପ୍ରଭାବିତ ହେବ ବୋଲି ଆଶଙ୍କା କରିଛନ୍ତି। ସେପଟେ ପଞ୍ଜୀକରଣକୁ ସରଳୀକରଣ କରାଯାଇଛି କହି ସଫେଇ ରଖିଛନ୍ତି ଯୋଗାଣ ମନ୍ତ୍ରୀ। ମାସ ମାସ ଧରି ରାସନ କାର୍ଡ ହିତାଧିକାରୀଙ୍କ ଇ କେୱାଇସି ଅପଡେଟ୍ ଚାଲିଥିଲେ ବି ବିଭିନ୍ନ କାରଣ ଯୋଗୁଁ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ 20 ଲକ୍ଷ ଲୋକ କରିପାରି ନାହାନ୍ତି। ଏଭଳି ସ୍ଥିତିରେ ମାସେ ଭିତରେ ଚାଷୀଙ୍କ ପଞ୍ଜୀକରଣ କେମିତି ହେବ ତାହା ନେଇ ସରକାରଙ୍କ ପାଇଁ ବଡ଼ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ହୋଇଛି।